वेलकम बैक टू माय ब्लॉग्स। और अभी आप देख सकते हो कि ये ट्रैक्टर पूरा खुला हुआ है और इसमें प्रॉब्लम आ रही है गियर नॉइज़ की। पहले हमने इसका फोर्थ का चेंज करके देखा तो वो नई प्रॉब्लम सॉल्व हुई। उसके बाद फिर अब हमने इसका गियर बक्सा पूरा खोल दिया है और ट्रांसमिशन केस पूरा ओपन कर दिया है। तो अभी इसमें क्या हो रहा है कि सेटअप टू दोनों ख़राब है। कड़ा पिनियन जिसको हम बोलते हैं, ये जो आप सामने देख रहे हो ये कड़ा है और ये यहाँ पे इसके नीचे पिनियन है ये वाला। तो अभी हम इसको चेंज करेंगे और बाद में फिर इसको ट्रायल के लिए चेक करेंगे। थैंक यू सो मच गाइस।